अस्सलाम वालेकुम मेरे प्यारे प्यारे मेंबर्स मैं हूं वलीद रजा और आपको वेलकम करता हूं आपके अपने यूट्यूब चैनल अलिफ़ किचन में जी तो मेरे प्यारे प्यारे मेंबर्स आज हम लोग अलिफ किचन में बनाने जा रहे हैं बहुत ही मज़ेदार सूजी और फ्रूटकेक का बहुत ही मजेदार सा हलवा और इसको हम बहुत ही आसान तरीके से और बहुत ही झटपट बना लेंगे आइए चलते हैं और बिना कोई देर किए मजेदार सा सूजी का हलवा बनाना शुरू करते हैं तो सूजी का हलवा बनाने के लिए यहां पे मैंने एक पैन में डाल दिया है 500 ग्राम घी तो मैं यहाँ पे घी के साथ बना बना रहा हूं। आप इसको ऑयल के साथ भी बना सकते हैं लेकिन हमेशा हलवा जात घी के ही मजेदार लगते हैं तो यहाँ पे हमने घी को हल्का सा गर्म कर लिया है अभी हम इसमें शामिल कर देंगे तीन कप या पांच ग्राम सूजी और सूजी शामिल करके हमने इसको मीडियम लो फ्लेम पे 10 से 15 मिनट के लिए अच्छी तरह से फ्राई कर लेना है कुक कर लेना है कि सूजी का कुक कर रहे हैं आपको बताई देते हैं कि अगर आपने अभी तक हमारा YouTube चैनल आलिफ किचन सब्सक्राइब नहीं किया तो काइंडली वीडियो को इधर ही रोक दीजिए सूजी को इधर ही कुक करना छोड़ दीजिए और सबसे पहले मेरे YouTube चैनल आलिफ किचन को सब्सक्राइब करके अपना बना लीजिए और बेल आइकन को प्रेस करना मत भूलिएगा ताकि हमारी जितनी भी लेटेस्ट रेसिपीज़ हैं वो सबसे पहले आपको देखने को मिलें अगर आपने चैनल को सब्सक्राइब कर लिया है बेल आइकन को प्रेस कर लिया है तो आप वीडियो को यहीं से देखना शुरू कर सकते हैं तो यहाँ पे हमने सूजी को अच्छी तरह से पंद्रह मिनट के लिए बिल्कुल हल्की आंच पे कुक कर लिया है फ्राई कर लिया है भून लिया है और मुझे इसका इतना ही कलर रखना है लेकिन अगर आपको थोड़ा डार्क कलर पसंद है तो आप इसको मजीद फ्राई भी कर सकते हैं और यहाँ पे अभी हम इसमें शामिल करेंगे दो कप चीनी तो आपकी अपनी मर्जी है अगर आप इसमें तीन या अढ़ाई कप चीनी शामिल करना चाहते हैं तो आप अपने जायके के मुताबिक चीनी शामिल कर सकते हैं लेकिन मैं इसमें दो कप चीनी ही शामिल करूंगा क्योंकि मुझे इसमें इतना ही मीठा चाहिए और यहाँ पे चीनी डाल के हम इसको मिक्स करेंगे और मिक्स करके हमने इसमें डेढ़ लीटर पानी डाल देना है और यहाँ पे पानी शामिल करके हम इसको अच्छे से मिक्स करेंगे ताकि इसमें कोई भी किसी किस्म की गुठली ना बने तो यहाँ पे अभी हम इसको कवर कर देते हैं और कवर करके मीडियम लो फ्लेम पे हमने इसको पांच मिनट के लिए कुक कर लेना है ताकि हमारा हलवा अच्छे से तैयार हो जाए जी तो मेरे प्यारे प्यारे मेंबर्स यहाँ पे हमने हलवे को कवर करके बिल्कुल लो फ्लेम पे पांच मिनट के लिए कुक कर लिया है और अभी हम इसमें शामिल कर देंगे 200 ग्राम फ्रूट केक तो आपकी अपनी मर्जी है अगर आप इसमें फ्रूट केक शामिल करना चाहते हैं तो कर दीजिए लेकिन अगर आप शामिल नहीं करना चाहते तो आप इसको स्किप भी कर सकते हैं तो फ्रूट केक लेके उसको मोटे मोटे पीसीज में कट कर करके वो आप इसमें शामिल कर दीजिएगा और फ्रूट केक शामिल करने के बाद हम इसमें शामिल कर देंगे हसबे जरूरत बादाम और पिस्ते और इसके साथ ही यहाँ पे हमने इसमें 200 ग्राम के जितना खोया भी शामिल कर देना है आपकी अपनी मर्जी है अगेन वही बात अगर आप अफोर्ड कर सकते हैं तो खोया शामिल कर दीजिएगा वरना इसको स्किप भी कर सकते हैं और यहाँ पे अभी हम खोया डाल के इसको कवर करेंगे और कवर करके पाँच मिनट के लिए हमने इसको बिल्कुल लो फ्लेम पे दम वाली फ्लेम पे कुक होने देना है तो मिलते हैं फिर आपसे पांच मिनट के बाद जी तो मेरे प्यारे प्यारे मेंबर्स पांच मिनट के बाद ये देखें अल्हम्दुलिल्लाह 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 हमारा हलवा बन के बिल्कुल रेडी है और मुझे इसको इतना ही सख्त चाहिए था अगर आप पतला हलवा पसंद करते हैं थोड़ा सॉफ्ट हलवा पसंद करते हैं तो आप इसमें दो से अढ़ाई लीटर के जितना पानी शामिल कर सकते हैं लेकिन मुझे इतना ही टाइट वाला हलवा पसंद है इसलिए मैंने इसमें डेढ़ लीटर पानी शामिल करके इसको कुक किया है तो यहाँ पे अभी हम इसकी फ्रेम करते हैं बंद और इसको एक प्लेट में डिश आउट करते हैं जी तो मेरे प्यारे प्यारे मेंबर्स यहां पे हमने सूजी के हलवे को प्लेट में निकाल लिया है और अभी हम इसको गार्निश करेंगे खोए के साथ और इसके साथ ही हम इसको गार्निश करेंगे हसबे जरूरत बादाम और पिस्ते के साथ तो यहाँ पे अल्हम्दुलिल्लाह हमारा बहुत ही मज़ेदार सा और एक मुख्तलिफ किस्म का सूजी का हलवा बन के बिल्कुल रेडी है मैं उम्मीद करता हूँ कि आपको मेरी आज की यह रेसिपी यकीन पसंद आई होगी अगर आपको ये रेसिपी पसंद आती है इसको लाइक कीजिएगा कमेंट कीजिएगा और अपने फ्रेंड्स और फैमिली मेम्बर्स के साथ शेयर करना मत भूलिएगा तो इसके साथ ही अलिफ किचन से वलीद रज़ा को इजाजत दीजिए अल्लाह हाफिज़